फाइनली पहुंच गए रिवर के पास। ये नदी तो बड़ी बढ़िया लग अबे रही है। नदी में क्यों जा रहे हैं? नदी में जाके देखता हूँ। अबे यहाँ तो दलदल है, मेरे पैर फंस गए। अरे यार लड़के, ये देखो, ये देखो देखो देखो। अरे कहाँ से ओए, बाहर निकलूं यो, यार? होए, नहीं। फंस गया रे, फंस नहीं। गया। मेरे पैर धरती में घुसे जा रहे हैं यार। बिल्कुल सुनसान जगह है यहाँ पे, हम पांचों के अलावा कोई भी नहीं है, बिल्कुल पूरा खाली एरिया है। नम नम, पानी तो बड़ा ठंडा है यार। मछली भी होंगी इसमें तो। अरे मगरमच्छ आजा। हराओ, ये ओए, बात। ये तो गहरा है। अरे डूब ना जाऊं मैं। अरे यहाँ तो बहाव बहुत तेज है यार, मेरी छाती तक पानी आ डूब रहा मत है। जाइयो। एक डुबकी मार लूं क्या? बड़ा ठंडा है, मैं ना मार रहा। अबे क्या कर रहा है वहाँ पे? मैंने सुना है नदी में खजाना